हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी होस्ट अंकिता भार्गव और आपका स्वागत करती हूं इस खास सीरीज में जो जॉइंट अवेयरनेस पे आधारित है और जिसका नाम है रिवर्सिंग आर्थराइटिस द साइंटिफिक वे। वो जिंदगी ही क्या जिसमें दर्द का साया हो, वो जिंदगी ही क्या जिसमें दुख की छाया हो। जी हाँ दोस्तों, इस सीरीज के जरिए हम चाहते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ कनेक्ट कर पाएं जिन्हें आर्थराइटिस की बीमारी है। हम आपको यकीन दिलाना चाहते हैं कि आर्थराइटिस को ख़त्म किया जा सकता है, रिवर्स किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है। और ये बात मैं इतने कॉन्फिडेंस से इसलिए कह पा रही हूँ क्योंकि हमारे साथ एक ऐसे एक्सपर्ट हैं जिन्होंने सालों से इस फील्ड में रिसर्च की है, स्टडी किया है, जिनका मानना है नथिंग इज़ इम्पॉसिबल और जिनका यकीन है कि आर्थराइटिस को रिवर्स कर सकते हैं। मैं बात कर रही हूं इंडिया के नंबर 1 लाइफस्टाइल डॉक्टर एंड फेमस स्पोर्ट्स मेडिसिन स्पेशलिस्ट डॉक्टर गौरव शर्मा की। डॉक्टर गौरव शर्मा देश के नंबर 1 लाइफस्टाइल डॉक्टर और स्पोर्ट्स मेडिसिन स्पेशलिस्ट हैं। डॉक्टर गौरव शर्मा ने 10 वर्षों से भी अधिक वेस्टर्न मेडिसिन में शिक्षा हासिल की है। इन्होंने चिकित्सा की कई अन्य पद्धति जैसे आयुर्वेद और एक्यूपंक्चर का भी गहन अध्ययन किया है। 5th एनुअल इंडियन अफेयर्स इंडिया लीडरशिप कॉन्क्लेव एंड इंडियन अफेयर्स बिजनेस लीडरशिप अवार्ड्स 2014 में डॉक्टर गौरव शर्मा को इंडियाज मोस्ट एडमायर्ड डायबिटोलॉजिस्ट 2014 और इनकी कंपनी डॉक्टर जी वेलनेस को इंडियाज मोस्ट प्रॉमिसिंग कंपनी इन लाइफस्टाइल एंड वेलनेस प्रोग्राम्स के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर गौरव शर्मा पिछले 15 सालों से विटामिन्स, मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट्स, जड़ी बूटियों और न्यूट्रास्यूटिकल्स पर लगातार रिसर्च कर रहे हैं और इस परिश्रम का परिणाम है आर्थराइट प्लस, सूजीज और जेन आर्थरो। आज डॉक्टर गौरव शर्मा हमारे बीच मौजूद हैं। चलिए मिलके उनका स्वागत करते हैं। डॉक्टर जी, once again a very warm welcome to our studio. Thank you very much, Ankita. दोस्तों, ये शो ख़ास आपके लिए है, आपके लिए डिज़ाइन किया गया है ताकि आप हमें कॉल कर सकें और डायरेक्टली डॉक्टर गौरव से बात कर सकें। अगर आपको आर्थराइटिस है, आपकी फैमिली में, आपके ऑफिस में, आपके फ्रेंड्स में किसी को भी जोड़ों के दर्द की शिकायत है तो यही आपका मौका है। डॉक्टर जी को कॉल कीजिए, उनसे बात कीजिए और जानिए कि किस तरह से आर्थराइटिस को रिवर्स किया जा सकता है। हमारे नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पे फ्लैश कर रहे हैं। सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? पिक अप द फोन एंड कॉल अस राइट नाउ। चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं एक और एक्साइटिंग ब्रांड न्यू एपिसोड। डॉक्टर जी, पटाखे बजते हैं, ये बहुत सुना है मैंने लेडीज से कि उठ के बैठती हूँ या कहीं चलती हूँ तो घुटनों में, गोड्डों में पटाखे बजते हैं। तो ये जो पटाखे हैं ये इनिशियल स्टेज है घुटनों की प्रॉब्लम की? प्रिसाइसली, जैसे कि हमने कुछ पिछले प्रोग्राम्स के अंदर भी आपके डिस्कस किया था और आपने बड़ा सही आइडेंटिफाई किया है। यस, ये शुरुआत हो सकती है क्योंकि वहाँ पर बोन से बोन या कार्टिलेज के साथ वो टकरा रहा है, उसी की वजह से पटाखे बजते हैं और फ्यूचर के अंदर ऑस्टियोआर्थराइटिस आ रहा है। तो अगर इसी स्टेज पे हम आप जैसे एक एंजल से मिलें और ये कहें कि आर्थराइटिस और बढ़े उससे पहले ही उसे रिवर्स कर दिया जाए तो दैट विल बी द बेस्ट थिंग, राइट? वेल, दैट्स द बेस्ट थिंग। मैं ये नहीं जानता कि मैं एंजल हूँ या क्या हूँ, मैं सिंपल इंसान ज़रूर हूँ। हाँ, अगर इस स्टेज पे आप इसको एड्रेस करते हैं तो ऑस्टियोफाइट्स भी नहीं बनेंगे, जिसके बारे में हमने बात करी, जो नुकीले बन जाते हैं। आगे ऑस्टियोआर्थराइटिस की डेवलपमेंट भी नहीं होगी। यानी कि अगर चिंगारियां आ रही हैं, इसको समझिए कि चिंगारियां आ रही हैं जो आग में बदल सकती है, क्यों ना इसके ऊपर पानी डाल दिया जाए, पानी डाल के इसको ख़त्म करते हैं। पर ये जो पटाखे हैं ये हाउ ऑफन शुड इट बी कि हम इसको सीरियसली लेना शुरू करें? आप नोटिस करेंगे कि जब ये पटाखे बजने शुरू होते हैं तो मसल्स की भी वीकनेस महसूस करते हैं आप। अच्छा। कि उठते बैठते थोड़ा ज़्यादा एफर्ट लगता है और उस टाइम पे ज़्यादा इफेक्ट आना शुरू करता है और उस टाइम पे आपको पूरी डोजेज लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 1 से 2 कैप्सूल रोज़ लेते रहें और उसको लगातार लेते रहें और कोई परेशानी नहीं है क्योंकि वो साइड इफेक्ट नहीं, एक्साइटिंग इफेक्ट्स आपने बहुत सारी लेडीज़ के सुने हैं कि स्किन क्लियर हो जाती है, रंग साफ हो जाता है, स्लिम हो जाते हैं। कुछ का हमने सुना है फैट भी हो रही हैं, लेकिन उसका कारण कुछ और हो सकता है क्योंकि इसके अंदर कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि फैटी हो, जो फैट को इकट्ठा कर सके, या कार्बोहाइड्रेट्स ऐसे हों जो फैट के अंदर कन्वर्ट कर सके। देखा जाए तो ऑनेस्टली इंडिया अभी भी काफ़ी चीज़ों से जूझ रहा है, लड़ रहा है, चाहे वो डायबिटीज़ हो, आर्थराइटिस हो। ऐसे कई लोग हैं जो लगातार ये शो देखते हैं, जो अब भी आपसे जानना चाह रहे हैं, समझना चाह रहे हैं कि ऐसा क्या किया है आपने कि इतनी बड़ी बीमारी, ऐसी बीमारी जिसने उनकी ज़िंदगी रोक दी थी,
और फिर से सब कुछ ठीक हो रहा है। उनमें से आपके एक ऐसे पेशेंट हैं, हमारे व्यूअर हैं जो आपसे बात करना चाहते हैं। जी बिल्कुल। शालवी जी हेलो। हाँ जी नमस्कार, रिवर्सिंग आर्थराइटिस द साइंटिफिक वे में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हाँ जी बेटे, मैं नमस्कार बेटे, क्या हाल है? मैं ठीक हूँ जी। क्या मैं आपका नाम, आपकी उम्र और ये जान सकती हूँ कि आप किस शहर से बात कर रही हैं? मैं नीलम कपूर जलंधर से बोल रही हूँ। जी मैं थ्राइप्लस ले रही हूँ 8 महीने से। डॉक्टर साहब से बात कराइए। नीलम जी, बिल्कुल डॉक्टर जी यही हैं और वो भी आपसे बात करना चाह रहे हैं, पर उसके पहले मैं सिर्फ इतना जानना चाहती हूँ कि आपकी उम्र कितनी है? 53 मैडम। 53। नीलम जी, डॉक्टर जी यही हैं, तो मैं क्या उनसे बात कराऊं? हाँ जी हाँ जी। नीलम जी नमस्कार। नमस्कार जी, नमस्कार। आपके छोटे से खूबसूरत शहर जलंधर को, हमारा पूरे जलंधर को नमस्कार। नमस्कार। तो नीलम जी कुछ शेयर करना चाहती हैं? कुछ इन्होंने मेरे को बताया, कुछ शेयर करना चाहती हैं आप? हाँ जी डॉक्टर साहब, मैं 8वें महीने की दवाई का ऑर्डर बुक कराया हुआ है। अच्छा थ्राइप्लस। जी जी। 3 डब्बी इकट्ठी मंगाती हूँ जब भी मंगाती हूँ। अच्छा जी। तो मेरे को थोड़ा है कि बाकी फर्क तो बहुत है। 60% का आराम है, बाकी मेरे मसल वीक है। मसल वीक हैं, तो आप चाहते हैं कि मसल स्ट्रांग करने की भी कुछ आपको सप्लीमेंट दे दूं? हाँ जी। नीलम जी सबसे पहले मुझे बताइए, 8 महीने पहले परेशानी क्या थी, बताइए। मेरे को डॉक्टर 4 साल से परेशानी है। 4 साल से परेशानी, क्या परेशानी? कि मैं आयुर्वेदिक डॉक्टर की दवाई खाई, सारे कोई डॉक्टर नहीं छोड़ा जलंधर से। कोई वैद नहीं छोड़ा आपने? उन्होंने ना मालिश कर दी घुटनों की, तिलों को तेल से 15 दिन। अच्छा, मालिश करी उन्होंने आपके मालिश घुटने? कर दी, उसके बाद मेरा ऐसा हुआ कि सूजन आ गई, मतलब अच्छा। सूजन बहुत ज्यादा आ गई। अच्छा। तो उसके बाद ही बस परेशानी बढ़ती ज्यादा ही बढ़ गई है। मैंने प्रोग्राम देखा आपका। जी जी। 2-3 दिन ही देखा, ज्यादा दिन नहीं देखा। ज्यादा दिन नहीं तो मेरे देखा। को परेशानी थी ना घुटनों की ज्यादा। जी जी। तो मेरे हस्बैंड ने बोला कि कह रहे हैं मंगा के देख लो, अच्छी बात ही है। अच्छा। अच्छा बोल रहे हैं अच्छी तरह, कोई नहीं मंगा लो। फिर उन्होंने कहने से मैंने दवाई मंगाई, मेरे को आराम बहुत पहले 3-4 महीने मिला है। अच्छा जी। शिरडी भी मैं गई हूँ। अच्छा। शिरडी भी घूम कर आई हूँ, बड़ी सोनी। अच्छा, तो बड़ी सोनी। है कि थोड़ी सूजन है और मसल वीक है, बाकी मेरे को बहुत फर्क है। ध्यान से सुनिए, क्या करना है आपने। अच्छा। सबसे पहले आपका चलना फिरना बंद 15 दिन से 1 महीने तक। इसके अंदर हम डिस्कशन नहीं करेंगे, क्योंकि हमें जॉइंट को रेस्ट देना है। वहां पर सूजन आ रही है, अंदर अंदर घाव बने हुए हैं, उनको ठीक करने का हमें समय देना है। उसके बाद जब आप चलेंगे नहीं, तो आप सबसे पहले सूजीस का स्प्रे करेंगी वहां। हाँ जी। उसके बाद आप जेल पैड लेके आएंगी केमिस्ट स्टोर से, उसको फ्रीजर में डालेंगे, उसको जमने का मौका देंगे घंटे 2 घंटे में, और 20 मिनट तक उसका टकोर करेंगे जॉइंट के ऊपर। आप एक क्रेप बैंडेज टाइट बांधेंगे अपने घुटने के ऊपर। उसके बाद आप अपने पंजे के नीचे 2-3 तकिए रख के उसको थोड़ा सा उठाएंगे ऊपर, एलिवेट करेंगे कि वहां पे फ्लूइड जो जॉइंट के अंदर इकट्ठे हैं घुटने के, वो आपके शरीर तक वापस आ सकें। उसके बाद आप उठेंगे, अपने घुटने की एक्सरसाइजेस करेंगी, मसल्स को स्ट्रांग बनाना है। उसके बाद आप साइकिलिंग शुरू करेंगी, साइकिलिंग करेंगी घर पे। घंटे 2 घंटे के बाद आपने फिर से क्रेप बैंडेज खोल के फिर से आपने सूजीस का स्प्रे करना है, आइसिंग करनी है, क्रेप बैंडेज बांधनी है और एलिवेशन करनी है। इसको दिन में 3 से 4 बार करेंगे। अगर 15 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, सूजन खत्म, दर्द खत्म, वहीं रुक जाइए। नहीं तो 1 महीने तक इसको कंटिन्यू कीजिए। उसके बाद सैर बिल्कुल नहीं करनी। सैर बिल्कुल नहीं करनी। मुझे सभी पेशेंट्स की जो उम्मीद हार चुके थे, मेरे को वीडियोस देखनी है। मेरे पास अब ब्लेसिंग्स मत भेजिए, मेरे पास वीडियो भेजिए, मैं उसको देखना चाहता हूँ और सारी पर्सनली देखूंगा, प्रॉमिस है मेरा आपसे। मेरे ना हस्बैंड भी दवाई मंगाते हैं शुगर की, मैंने शुरू की हुई है, थोड़ी सी मैंने पहले शुरू कर दी। अच्छा, पहले शुरू कर दिया आपने, वेरी गुड। डेविल प्लस तो 3-4 डब्बी आ गई, डेविडोल पहली बार मंगाई है। वेरी गुड। तो 500 ml गोली खाते हुए डॉक्टर श्रुति से बात हुई थी, उन्होंने कहा हाफ हिस्सा कर दो। वेरी गुड। उसको हाफ करिए और धीरे धीरे उसको बंद कीजिए और 120 मिलीग्राम पर डेसीलीटर के नीचे लेवल्स रखेंगे। 116 आई है खाना नाश्ता करके। वेरी गुड। और कम कीजिए उसको, गोली को 92 पे और कम कीजिए, बंद कर दीजिए फटाफट। नीलम जी, आपको तो डबल रिजल्ट्स मिल रहे हैं। मेरे को इतना आराम मिला है। वैसे तो मैं उठना मुश्किल था, कुछ चेयर पे बैठ के उठ नहीं सकती थी, अब उठती तो बड़े आराम से हूँ, उठने की कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस थोड़ी सूजन की है और कुछ। नीलम जी, मैंने आपको सूजन का सलूशन बताया है, अंकिता जी भी समझ चुकी हैं, ये भी आपको रिपीट करने के लिए उत्सुक हैं, लेकिन इन्होंने एक और कमेंट दिया है कि इतनी एनर्जी इनके अंदर कहां से आई, ये मुझे समझ में। नीलम जी, आप अर्थराइट प्लस ले रही हैं, उसका एक साइड इफेक्ट है जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगी।
बहुत सीरियस साइड इफेक्ट है, इसको सीरियसली सुनिएगा। अच्छा जी। आपकी आवाज में जो एनर्जी है, एक्साइटमेंट है, इतनी सो मच सो कि आप डॉक्टर जी को भी नहीं बोलने दे रही हैं, ये साइड इफेक्ट है इसका। वेल, हम यही आशा करते हैं कि आप हमेशा खुश रहें और लिटरली अपना गिद्दा पाते हुए एक वीडियो खींचिए, शूट कीजिए और हमें भेजिए, हम और साथ दिखाएंगे। साथ अपनी कमेंट्री, कहाँ खड़े थे, कहाँ जा रहे थे, क्या कंडीशन थी उस टाइम, आंसू थे, मैं आंसू भी देखना चाहता हूँ आपके, मैं आपकी खुशी भी देखना आपका चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं बहुत प्रोग्राम निश्चय से देखती हूँ, जैसे भगवान का कोई प्रोग्राम आता है ना वैष्णो माता का, तो उसी टाइम पे आपका देखती हूँ ऐसे ही श्रद्धा चैनल पे। तो मेरे हस्बैंड कहते हैं देखो और कोई काम नहीं है। मैंने कहा नहीं, पैसे लगाए हुए हैं, कोई बात सुनने से ना कुछ निकल जाता है, कुछ चीज का मतलब और बन जाता है कि चीज की आ जाती भी, ये कर लो वो कर लो, ठीक लगता है। जी जी बिल्कुल। वो बोलते हैं, कहेंगे क्या तेरे को और कोई काम नहीं? मैं कहा नहीं, मेरे को कोई काम नहीं, मेरा यही काम है। टीवी देखना प्रोग्राम बहुत अच्छे लगते हैं मेरे को, बहुत ज्यादा बेटे। जी। नीलम जी, आपको अच्छा लगता है तो मुझे आपसे ज्यादा अच्छा लगता है कि आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा, लेकिन मुझे और ज्यादा अच्छा लगेगा कि अगर आप अपनी स्टोरी को वीडियो में भेजें हमारे पास, अपने डांस करते हुए, गिद्दा भंगड़ा पाते हुए वीडियोस भेजें। ये मेरे लिए सबसे बड़ा गिफ्ट होगा, मेरे को जरूर खुश करें। और मेरी रिक्वेस्ट है सभी पेशेंट से, डांस करते हुए अपनी वीडियोस भेजिए, कहानी भेजिए कि हम सबके साथ शेयर कर सकें कि कितना एक्साइटिंग आपने काम किया। ठीक है डॉक्टर साहब, धन्यवाद। और जलंधर को नमस्कार। अच्छा जी, नमस्कार। शुक्रिया नीलम जी, थैंक्स Thank फॉर you. कॉलिंग। दोस्तों, हमें शहर शहर से फ़ोन कॉल्स आते हैं, ईमेल्स आते हैं, लोग एपिसोड्स फिर से देखना चाहते हैं, ये पूछते हैं कि दोबारा देखना हो तो कितने बजे आएगा, कहाँ आएगा। वेल, इन सारे सवालों का जवाब एक है कि हमारी सारे एपिसोड्स, ये पूरी सीरीज़ अब ऑनलाइन भी अवेलेबल है। ऑनलाइन जाइए, किसी भी सर्च इंजन में टाइप कीजिए डॉक्टर गौरव शर्मा या फिर टाइप कीजिए डॉक्टर जी वेलनेस, और सारे एपिसोड्स, चाहे वो डायबिटीज़ के हों, आर्थराइटिस के हों, सब कुछ आपके लिए उपस्थित है। चलिए, इसी के साथ इस एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर जी, हर एपिसोड में आप स्ट्रेस करते हैं इस बात पे कि लोगों को स्ट्राइड्स फॉलो करना चाहिए, और अब भी ऐसे बहुत लोग हैं जो आर्थराइट प्लस तो ले रहे हैं, जेनार्थ्रो पाउडर तो ले रहे हैं, सूजीज अपना रहे हैं, लेकिन अपना ख्याल नहीं रख रहे, चलना फिरना बंद नहीं कर रहे, रेस्ट नहीं ले रहे। सो क्या एक बार फिर से हम दोहराना चाहेंगे? बिल्कुल, और इतना दोहराएंगे जब तक ये डिस्क घिस के टूट नहीं जाती, क्योंकि एक्सपीरियंस हमने देखा है कि बहुत सारे पेशेंट्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ आर्थराइट प्लस ले रहे हैं, जेनार्थ्रो भी नहीं ले रहे, सूजीज भी नहीं ले रहे, और कुछ पेशेंट्स हैं जो सिर्फ सूजीज ले रहे हैं। तो सबको मैसेज देना चाहूँगा कि दोस्तों, अगर बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं कि स्ट्राइड्स का जो फार्मूला हमने डेवलप किया है, इन्वेंट किया है, वो आप ही के लिए है। मेरा कोई पर्सनल इसके अंदर इंटरेस्ट नहीं। मैं चाहता हूँ कि आपको रिजल्ट्स जो मिले वो बहुत अच्छे मिले, फुल मिले, कंफर्टेबल फील करें आप, ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स आपको महसूस हो। इसलिए जेनार्थ्रो लेना बहुत ज़रूरी है। कोलेजन के जो हमारे पेप्टाइड्स हैं, जो रीस्ट्रक्चर करते हैं हमारे कार्टिलेज को, जो वहाँ पर रेता, ईंट, सीमेंट और खूब सारी ईंटें भेजते हैं वहाँ पे रिपेयरिंग के लिए, उनको डालना बहुत ज़रूरी है। हमारा आर्थराइट प्लस के अंदर जो हल्दी के गुण हैं, जो बसवेलिया सराटा जिसको हम शलाकी गूगल कहते हैं, या हमारा ग्रीन शेल्ड मसल है, या हाइलोनुरिक एसिड है, इसके अंदर हमने और नई वैरायटी और नई एक्साइटिंग मच मोर एक्सपेंसिव वर्जन हाइलोनुरिक एसिड की डाली है। लेकिन दोस्तों, मैं कुछ और आगे चला गया तो मेरे को एक और वर्जन मिली हाइलोनुरिक एसिड की जो उससे डबल एक्सपेंसिव है, और वो लो मॉलिक्यूलर वेट है, यानी कि उसके रिजल्ट्स और अच्छे आएंगे। तो मैंने और खर्चा करके, आपका मैंने प्राइस नहीं बढ़ाया आर्थराइट प्लस का, लेकिन मैंने उसको इंट्रोड्यूस किया। मुझे कोई फिक्र नहीं है कि प्रॉफिट कम हो या ज़्यादा हो, मुझे फिक्र है कि आपको कितना फ़ायदा होता है। तो दोस्तों, हम हाइलोनुरिक एसिड की बात कर रहे थे, तो हाइलोनुरिक एसिड एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है कोलेजन की प्रोडक्शन में। तो हम कोलेजन की प्रोडक्शन इन्हांस भी कर रहे हैं और दूसरी साइड से कोलेजन डाल भी रहे हैं। उसके अलावा इसके अंदर काफ़ी सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं जो एंटी इन्फ्लेमेटरी हैं और जो पेन रिलीफ के अंदर काम करते हैं, तो ओवरऑल कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा काम करती है। ऊपर से सूजीज का स्प्रे है जो डीप पेनिट्रेटिंग फार्मूला, यानी कि अंदर से ऊपर लेके जाएंगे, ऊपर से अंदर लेके आएंगे, उनका मिलन कराएंगे, एक सुरक्षा चक्र बनाएंगे और वहाँ पर रिपेयर करनी शुरू करेंगे। तो ये कॉन्सेप्ट है। बाकी लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि अगर हम इस कॉन्सेप्ट को इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, उसको टूटने ना दें, उसके लिए हमें उसको प्रोटेक्शन देना ज़रूरी होता है। यानी कि अगर आप उस प्रोटेक्शन के साथ चलते रहेंगे तो जब तक वो प्रोटेक्शन पूरे तरीके से फॉर्म नहीं हो जाता, आप उसको खरोचते हैं, तोड़ते हैं, रोज़ बिगाड़ते हैं,
और वो अच्छे से काम नहीं कर पाता है। इसलिए हम कहते हैं रेस्ट करना ज़रूरी है। सूजन है तो रेस्ट करना ज़रूरी है, दर्द है तो रेस्ट करना ज़रूरी है, और वहाँ से कंप्रेशन करके उस सूजन को निकालना ज़रूरी है, एलिवेट करके बॉडी तक वापस लाना ज़रूरी है, और साथ साथ आइसिंग करके इन्फ्लेमेशन को कम करना ज़रूरी है, और सूजीज़ का काम बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब हमने वो काम किया उसके बाद मसल को भी स्ट्रांग बनाना ज़रूरी है कि वो लोड उठाना शुरू करे और जॉइंट का काम जो मोबिलिटी देना है उसके ऊपर लोड ना पड़े। तो हम कहते हैं एक्सरसाइजेस कीजिए और साइकिलिंग कीजिए और चलना फिरना बंद कीजिए। अगर आपने इस बेसिक प्रोग्राम को समझ लिया, जो कि बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ को मैंने समेट के बहुत ही सिंपल रूप के अंदर आपके सामने प्रेजेंटेशन, यानी कि एक सिल्वर प्लेट में आपके लिए लेके आया हूँ कि आपको चम्मच तो उठाना पड़ेगा, मुंह में डालना पड़ेगा, वो मेरा काम नहीं है। करिए, रिजल्ट्स देखिए, फ़ायदा और जो ब्लेसिंग्स और एक्साइटमेंट आपकी होगी। मुझे तो सिर्फ अपना टेस्टिमोनियल या वीडियो डांस करते हुए या अपनी कहानी के साथ, दुख दर्द के साथ भेज डॉक्टर जी, दीजिए। एक ऐसे ही आपके पेशेंट हैं, हमारे व्यूअर हैं, जो आपसे मिलना चाहते थे, पर ऑब्वियसली आप बहुत बिजी हैं, आप हर किसी से नहीं मिल पाते, तो उन्होंने आपके लिए एक स्पेशल संदेश छोड़ा है हमारे पास, देखें। जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली। I am Captain S.K. Sharma. I had problems in my left knee. 3 से 4 साल पुरानी मेरे को थी ये प्रॉब्लम, और जब मैं आगरा पोस्टेड था तो वहाँ से मुझे प्लेटफॉर्म पूरा क्रॉस करने में या प्लेटफॉर्म से बाहर आने में काफ़ी टाइम लगता था। उसके बाद जब मैंने टीवी पे देखा डॉक्टर गौरव शर्मा का प्रोग्राम, तो आर्थराइटिस प्लस जो है वो मैं ले रहा हूँ अभी 7-8 महीने से, तो उससे मुझे 75 to 80% जो है वो आराम मिला है। यू कैन से एटलीस्ट डिटेरियोरेट नहीं हो रही है, ये चीज़ें जो हैं फर्दर नीचे नहीं जा रही हैं। आई एम थैंकफुल टू डॉक्टर गौरव शर्मा कि उन लोगों ने ऐसी चीज़ बनाई है और जिससे ज़्यादातर लोगों को आराम मिले। थैंक यू। इतनी सारी ब्लेसिंग्स, इतना सारा प्यार, क्योंकि एक आप ही वो कारण हैं जिनकी मेहनत की वजह से लोगों की ज़िंदगी वापस पटरी पे आ गई है। वेल, आप ये नहीं कह रहे कि मेहनत तो उनकी है, मैं तो सिर्फ मार्गदर्शक हूँ। मैं तो सिर्फ रास्ता दिखाता हूँ। मेहनत आप ही को करना है, आप ही को अपनी मंजिल की तरफ बढ़ना है। जैसे इन्होंने किया आप भी करिए। और मैं चाहूँगा, एक चीज़ मैंने ज़रूर सीखी और समझी है कि एक इंसान का जो दुख और दर्द जो होता है, अगर वो खुशी में बदल जाता है तो उससे बड़ी एक्साइटमेंट क्यों नहीं होती, क्योंकि आप उसकी जो फेस्टिविटीज़ हैं, यानी कि उसकी जो सेलिब्रेशंस हैं, आप उसका एक हिस्सा हैं। और अगर आपने सीख लिया किसी दूसरे की खुशी से खुश होना, तो आप एक सच्चे इंसान बन गए हैं। मैंने ये चीज़ सीखी है, और मैंने एक और जॉय सीखा है लाइफ का, एक और खुशी सीखी है जिसके अंदर कहते हैं जॉय ऑफ गिविंग। आज मैं जो इन्फॉर्मेशन, जो प्रोडक्ट्स, जो सर्विसेज, जो सॉल्यूशंस दे रहा हूँ, वो मैं बहुत ही जॉय और खुशी और हैप्पीनेस के साथ दे रहा हूँ। और जब आपको फ़ायदा होता है तो मेरे पास, मेरे ख्याल से, कई गुना लौट कर आएगा, और जो भी आएगा मैं ऊपर पहुँचाऊँगा, और वो फिर ईश्वर हमारा शिव सब तक बांटेगा, और इसी तरह से हमारी ज़िंदगी आगे बढ़ती रहेगी। डॉक्टर जी, वंस अगेन हमारे साथ ढेर सारी इन्फॉर्मेटिव बातें करने के लिए, हमारे स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच अंकिता।